मत मचाओ मत मटेगा अब जाना कभी कमी रोल टेबल इधर को तो है टेबल इधर को ये भी लोग हाथ भर के लूका के लोग है ठीक है। तो यहाँ पे पहुँच गए हम गधेरे पे और यहाँ पे थोड़ा रेस्ट पानी वानी पीते हैं, फिर उसके बाद आगे का रास्ता नापते हैं। खाली बस बोला ये भी तो अब नहीं ना हम को नहीं छोड़ता पर टैप टैप रो पानी पानी तो और बेच दो पानी यार ये बोले वजह कर होता है ये खपत होगी अरे ये बोले होता है खपत होगा डालने नहीं पसंद कर में देख ले डाल दे माची के समय पिछाड़ी में बीजे जो बार करनी रख दे चलो हमको बेटा है पानी बचत भी जाते तो अब निकलता है यहाँ से ऊपर की तरफ। ये पूरी चोटी पार करनी है ऊपर वाली, और इस चोटी पे जाना है। अभी चढ़ाई है जिगजैग वाली। जोंग ना होए भाई क्या कोई नहीं राजू। हेलो हेलो गाइस। और यहाँ पे क्या सीन है, बारिश भी तक सुबह से हो रही थी, अभी दिन में रुकी। और ऊपर ऊपर वो देखो ऊपर वाली चोटी पे वहाँ धूप है, तो अभी रुकी हुई है। आसमान भी साफ है, रात का भरोसा नहीं। तो लोकेशन वाली जगह पे पहुंच गए। यहाँ पे ये देखो, अब यहाँ पे कैंप लाएंगे और जगह आए और वो आ रहे लकड़ी वगैरह। और नीचे का नज़ारा कुछ इस तरीके से, बहुत मस्त। चलो है ना, कितना प्यारा। चप्पल टूटने को नहीं रही। तो गाइस अभी यहाँ पे कैंप लाएंगे और लकड़ आ रहा लकड़ आ रहा। तो सबसे पहले अपना कैंप लाएंगे। ये लकड़ी इकट्ठा कर रहे हैं रात के लिए, क्योंकि ठंड होगी, जुलाई के महीने में ठंड होगी मेरे भाई। तो जी कैंप का सेटअप है तो मस्त ढंग से हो गया। और यहाँ पे जल रही है आग, और अब जा रहे हैं हम लकड़ी लेने वो उधर जंगल की तरफ। तो चलो अब तो लकड़ी ला गए, ये देखो ढेर लगा दिया, छक लकड़ी हो गई। और अब सबसे पहले खाने बनाने का इंतजाम करते हैं, क्योंकि ऊपर मौसम फिर से बिगड़ गया, काले बादल आ गए। सबसे पहले खाना, नहीं तो अब एक बार बारिश स्टार्ट हो गई ना फिर गया फिर खाना। तो अब खाने का स्टार्ट करते हैं। हाँ चलो। तो अब इसमें यह बन रहा है हमारा रोस्टेड पनीर अलग से खाने के लिए। अभी पहले इसे मैरिनेट करता हूँ, उसके बाद आगे। अच्छा रोस्ट करके
तगड़ा हो रहा है ये पता नहीं कैसा होता है ये वाला। बना तो दिया पर जोर मोर कर ही दिया। और अभी ये भी बचा हुआ है ये। अब थोड़ा बात खाएंगे सच्ची भाई। तो जी खाना पीना बन गया और ये देखो सीन। तो अभी यहाँ पे अब आग बड़ी वाली जलाएंगे यहाँ पे। तो जी अब ये अब खाना खा रहे हैं, सर्व हो रहा है अब। सर ने बाद या माटी ठहरा ये मेरा है। तो अब खाना खाने के बाद मिलते हैं। हे गाइस खाना पीना खा के मैं थोड़ा बाहर आ रखा हूँ और यहाँ पर आग जल रही है। तो गाइस अब सो गए हम और सब कुछ बंद हो गया। तो अब मिलते हैं कल सुबह। अभी लेट टाटा बाय बाय एंड गुड नाइट। हे गाइस गुड मॉर्निंग। और 6:30 हो रहे हैं और क्या देखो एकदम कोरा कोरा लग रहा था और बारिश भी हो रखी है। ऊपर से बरसाती डालते हैं फिर अंदर जाते हैं सोने। सबसे पहले बरसात डालते हैं। तो गाइस एक बार फिर से गुड मॉर्निंग। और बारिश रुक गई है तो अब निकलते हैं हम यहाँ से। अभी थोड़ा पैकिंग करते हैं और फिर बाद में थोड़ा बाहर का सीन दिखाता हूँ आपको। तो पैकिंग वैकिंग हो गई है और नज़ारा कुछ दिख नहीं रहा, कोहरा लगा पड़ा है और ऊपर थोड़ा बादल साफ है, वो पहाड़ी दिख रही है। तो अब दिखाना क्या, तो हम निकलते हैं हम यहाँ से। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कमेंट सब्सक्राइब जरूर करें। तो अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट लोकेशन में। तब टाटा बाय बाय टेक केयर।